क्या तुम और तुम्हारे बच्चे खांसी और चेस्ट इन्फेक्शन से परेशान हो? आओ तुम्हें वो 3 तरीके बताऊं जो इसका शर्तिया इलाज हैं। क्या बच्चे की खांसी जान नहीं छोड़ रही? बस तवे पर सहागा भूनकर पीस लें, फिर इसे शहद में मिलाकर दिन में 2 बार बच्चे को चटाएं। ये जिद्दी खांसी फौरी बंद करके जमी हुई बलगम का खात्मा कर देगा। क्या तुम्हारा गला इतना खराब है कि बोलना मुश्किल हो गया? बस गर्म पानी में अदरक कोस कर डालें, थोड़ी काली मिर्च और शहद मिलाकर नीम गर्म पी लें। ये गले की सोजिश फौरन खत्म करके दर्द और खांसी को जड़ से मिटा देगा। क्या सीने में बलगम जमी है और सांस लेना मुश्किल हो गया? बस थोड़ा सा प्याज का रस निकालकर इसमें शहद मिलाएं और पी लें। ये जमी हुई बलगम को पिघलाकर सीना फौरन साफ कर देगा और सांस लेना आसान हो जाएगा।